जहरीला कफ सिरप, बच्चों की मौत का जिम्मेदार कौन? खांसी की दवा मासूमों के लिए क्यों बनी जानलेवा? दवा लिखने वाला डॉक्टर गिरफ्तार, अब खुलेगा राज। जहरीले कफ सिरप से हुई बच्चों की मौत से देश में कोहराम मचा है। खांसी की दवा पीने से हो रही बच्चों की मौत से जहां पेरेंट्स परेशान हैं, तो इस मामले ने सरकार और प्रशासन को हिलाकर रख दिया है। मौत के कफ सिरप से मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में अब तक 11 बच्चों की मौत हो चुकी है, जबकि राजस्थान में 3 मासूमों की जान चली गई है। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में 11 बच्चों की मौत के बाद प्रशासन ने बड़ी कार्रवाई की। जहरीला कोल्ड्रिफ्ट सिरप लिखने वाले डॉक्टर प्रवीण सोनी को छिंदवाड़ा पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। छिंदवाड़ा में मरने वाले ज्यादातर बच्चों को कोल्ड्रिफ्ट कफ सिरप डॉक्टर प्रवीण सोनी ने ही लिखी थी। डॉक्टर प्रवीण सोनी, क्योंकि उनके द्वारा मैक्सिमम बच्चों का जो इसमें इलाज किया गया था और उनके द्वारा जो ये ड्रग है, जो प्रतिबंधित जो ड्रग है कोल्ड्रिफ्ट, इसको जो प्रिस्क्राइब किया गया था, तो उनके प्रिस्क्रिप्शन के आधार पर जो ट्रीटमेंट उन्होंने जो दिया है बच्चे के, उस आधार पर उनको भी इसमें आरोपी बनाया गया है। और इसके अतिरिक्त जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है तमिलनाडु की, श्रेसान फार्मास्यूटिकल्स, उनको भी जो इसमें जो है मुख्य रूप से आरोपी बनाया गया है। सर, ये अभी हिरासत में डॉक्टर साहब कहाँ? डॉक्टर जो है कस्टडी में है अभी। छिंदवाड़ा में जिस डॉक्टर को अरेस्ट किया गया है वो यहाँ के जाने माने चाइल्ड स्पेशलिस्ट है। डॉक्टर प्रवीण की तैनाती छिंदवाड़ा के परासिया सीएचसी में थी, जिन्हें फिलहाल सस्पेंड कर दिया गया है। मरने वाले 11 बच्चों में से 9 बच्चों को डॉक्टर प्रवीण ने ही कोल्ड्रिफ्ट सिरप लिखी थी। छिंदवाड़ा में कफ सिरप से बच्चों की मौत को लेकर मध्य प्रदेश सरकार की रिपोर्ट आ गई है। इस रिपोर्ट में कई चौंकाने वाले खुलासे हुए। रिपोर्ट के मुताबिक सरकारी डॉक्टर प्राइवेट क्लिनिक से ये दवा लोगों को लिखते रहे। इतना ही नहीं, नागपुर से बायोप्सी रिपोर्ट आने के बावजूद डॉक्टर प्रवीण इसी दवा को प्रिस्क्राइब करते रहे।